मैं ट्रक हूँ तो मैं ट्रैक्टर हूँ। मेरा आविष्कार 1886 में हुआ था, तो मेरा आविष्कार 1903 में हुआ था। जो जो ट्रैक्टर को पसंद करता है वो लाइक करो और हैशटैग ट्रैक्टर लिख दो। जो जो ट्रक को पसंद करता है वो सब्सक्राइब करो और हैशटैग ट्रक लिख दो। भारत में सबसे ज्यादा बिकने वाला ट्रक टाटा मोटर्स है। तो भारत में सबसे ज्यादा बिकने वाला ट्रैक्टर महिंद्रा का है। ये भी इंडिया की ही कंपनी है। मैं लंबी दूरियों के लिए इस्तेमाल किया जाता हूँ, तो मैं छोटी दूरियों के लिए इस्तेमाल किया जाता हूँ और मेरा प्राइस 3 लाख से 12 लाख तक होता है। तो मेरा प्राइस 4 लाख से 78 लाख तक होता है। मैं एक बार में 40 टन तक का माल ले जा सकता हूँ। तो मैं भी एक बार में 40 टन का माल ले जा सकता हूँ। विश्वास नहीं हो रहा, ये देखो। पिक्चर अभी बाकी है, मैं बोला है ना, पिक्चर अभी बाकी है।